अस्सलाम वालेकुम मेरे बहनों और भाइयों। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज फिर हम हाज़िर हुए हैं आप लोगों की खिदमत में एक ज़बरदस्त सा टोटका लेकर। अदरक की गोलियाँ जिसे जिंजर कैंडीज़ भी बोलते हैं, तो ये आज हमने बनाई हैं। तो मैंने सोचा आप सबको भी ये सब शेयर किया जाए ताकि आप लोगों के लिए भी मुफीद साबित हो सके। जी, तो सबसे पहले आपने करना क्या है, अदरक लेनी है और जितने पीस के आप बना रहे हैं उसे आपने चूल्हे पे रखना है और उसे थोड़ा थोड़ा सा भून लेना है। जिस तरह से ये आपको यहाँ पे ब्लैक ब्लैक नज़र आ रही है, ये भुनी जा रही है। तो ये हमारी जी भून चुकी है। जी, तो जब भून चुकेगी तो आपने इसे छील लेना है और इस तरह से इसे धोकर साफ़ कर लेना है। जिस तरह से ये आपको बिल्कुल वाइट नज़र आ रही है, छोटे छोटे पीसेस करके आपने इसे कूटना है। कोशिश करिएगा कि इसे सिलबट्टे में या इसी तरह कूटें, क्योंकि हम मिक्सी में भी कर सकते हैं इसे, लेकिन उससे ज़्यादा बेनिफिट्स इसके नहीं मिल सकते। तो ये मेरी सास अम्मी साथ में करी थी और ये कोशिश करती हैं कि सारा काम जो है वो अपने हाथ से किया जाए। तो जिस तरह से ये आपको नज़र आ रहा है कि ये कूट रही हूँ, बिल्कुल बारीक बारीक पीसना है। तो ये अब तकरीबन पीसा जा चुका है। अब हम क्या करेंगे कि चूल्हे पे एक पैन लेंगे। ये हम जी, तो ये जिस तरह से बिल्कुल बारीक पीसा गया है, तो हम अब इसे पैन में रख डालेंगे और साथ में हमने जितनी हमारी अदरक होगी और ये अदरक का जो पानी निकला है ये भी इसमें डाल दिया जाएगा। अब साथ हमने देसी घी डालना है। देसी घी डालना है, कोशिश करनी है कि देसी घी डालें, नहीं है तो फिर डालडा घी आप डाल सकते हैं। और फिर आपने ब्लैक पेपर जैसे काली मिर्च होती है उसको भी आपने पीस के, अगर पीसी हुई है तो पीस के आपने 1 चम्मच डाल देनी है, नहीं है तो उसे आपने पहले पीसना है और फिर डालना है। तो यहाँ पे हम इसे इतना भूनेंगे, देसी घी में इतना भूनेंगे अदरक को कि इसका जितना पानी है वो सारा इसके अंदर ड्राई हो जाए, खुश्क हो जाए। तो अभी आप देख रहे हैं कि ये साथ साथ ये सारा काम आपने आहिस्ता आंच पे करना है, हल्की आंच पे। अगर हल्की आंच पे नहीं करेंगे तो ये एकदम से सारी जल जाएगी। तो आपने कोशिश करना है कि इसे आहिस्ता ही आग पे हल्की आंच पे ही फ्राई करें। तो ये अब इसका पानी साथ साथ खुश्क होता जा रहा है। साथ में मेरी सास अम्मी गुड़ जो था वो भी साथ में कूटती जा रही थी। मैं आपको आगे जाके दिखाती हूँ कि किस तरह से आपने गुड़ फिर इसमें डालना होगा। जी, तो गुड़ आपने साथ में कूटना है और ये फिर आपने इसमें बारीक पिसा हुआ गुड़ डाल देना है। कोशिश करनी है कि बारीक ही हो ताकि फिर वो, और देखना है कि देसी गुड़ होना चाहिए। देसी गुड़ की ये होता है कि वो नरम होता है तो वो जल्दी से पिघल जाता है। तो ये हमने इसे पिघलाना है और जिस तरह हलवा बनता है और इसकी वो बनती है चाशनी बनती है, तो सेम वैसे ही हमने इसकी बनानी है चाशनी, ठीक है। और ये आहिस्ता आहिस्ता, अभी तक हमारी आंच जो है वो आहिस्ता ही है, जैसे हमने स्टार्ट पे रखी थी सेम वैसी है। तो यहाँ ये प्रोसेस चल रहा है। अभी आप देख रहे हैं कि इसका कलर, अब यहाँ पे अदरक हमें बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही। और जिस चीज़ में आपने बनाना है, इसे एंड पे डालना है, उसमें आपने इसे ग्रीस कर लेना है ऑयल के साथ। और यहाँ पे वही ब्लैक पेपर जो हमने कूटी थी, मेरी सास अम्मी ने अपने हाथ से कूटी थी, तो वही हमने भी 1 चम्मच डाली है। और ये 1 चम्मच जो है ये सूंढ डाली है। ये भी जोड़ों के दर्द के लिए बहुत मुफीद होती है। तो यहाँ पे ये सारा गुड़ जो था वो मेल्ट हो चुका है और बहुत अच्छे से अब ये फाइनल लुक में आ रहा है। तो अभी हम इसे पानी में डाल के चेक करेंगे कि ये हमारी कैंडी बनने के काबिल है या नहीं है। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ।
ये हमने चम्मच में पानी डाला और बिल्कुल छोटा सा ड्रॉप इसका डालना है और चेक करना है इस तरह से कि ये जोड़ा है या नहीं। तो अभी तक ये जिस क्वांटिटी में हमें चाहिए था उस तरह नहीं बन रहा था, तो अभी इसे और ही आहिस्ता आंच पे हमने थोड़ा सा और पकाना है। मैंने बनाई भी है, बंद कर दो। जी, तो अब आप देख रहे हैं कि इसके बबल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं और इसी की ये निशानी होती है कि ये अब बन चुकी है। तो यहाँ हम जल्दी से हमने अपनी ग्रीस की हुई ट्रे में डाली और क्योंकि ये बहुत गर्म होती है तो इसे आहिस्ता आहिस्ता अपने चम्मच से लेना है। और इसकी यहाँ पे आपके पास लेबर ज़्यादा होनी चाहिए, बनाने वाले बंदे ज़्यादा होने चाहिए जो कि जल्दी जल्दी बना सके। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आप लेंगे अपने हाथों पे और ये छोटे छोटे कैंडीज़ बनाते जाएंगे, बॉल्स बनाते जाएंगे और इन्हें दूसरी ट्रे में रखते जाएंगे। आप देख सकते हैं हम यहाँ घर के सारे बंदे लगे हुए थे, छोटे बच्चे भी और हम सब। और ये इसका ये फ़ायदा है कि इसमें सर्दियों में जिस तरह बच्चों के गला ख़राब हो जाता है, ख़राश होती है बच्चों का भी और बड़ों का भी, तो ये बच्चे भी खुशी खुशी खा लेते हैं और बड़े तो खैर वैसे ही खा लेंगे। तो ये बहुत टेस्टी होती है और ये रात को, स्पेशली रात को एक एक ले लें तो बहुत अच्छा होता है। जी, तो ये आपको फ़ाइनल लुक इसकी नज़र आ रही है। छोटे छोटे बाल्स इस तरह ये फ़ौरन से खुश्क हो जाती हैं और ये अभी आपको कटक कटक की आवाज़ भी आ रही है। तो बस ये ड्राई हो जाएगी इस तरह से आपकी ये महीने भर के लिए आप इसे महफूज कर सकते हैं और इसे आप इंजॉय कर सकते हैं। दुआओं में याद रखिएगा।